जहाँ सूरज सबसे पहले आकर डाले अपना फेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश। मैं चाहती हूँ कि सभी लोग तालियां बजाइए, आखिरी गीत है और अपने देश के लिए है। तो अपने देश से अगर प्यार है तो कहने की जरूरत नहीं पड़ती।